Third stanza. Thou who didst waken from his summer dreams, the blue Mediterranean, where he lay lulled by the coil of his crystalline streams. Thou तुम हो जिसने didst waken जगा दिया है from his summer dreams अपने समर ड्रीम से, द ब्लू मेडिटेरेनियन इस नीले भूमध्य सागर को, जो ये नीला भूमध्य सागर है जो कि अपने गर्मियों के सपने में खोया हुआ था, तुमने उसे जगा दिया है। वेयर ही ले जो लेटा हुआ था, लुल्ड बाय द कोयल ऑफ हिज क्रिस्टलाइन स्ट्रीम्स जो इसकी धाराएं हैं, जो इसकी धाराएं जो ऊपर बहती है उसके जो तारों पर यह लेटा हुआ था और अपने समर ड्रीम में खोया हुआ था, तुमने उसे जगा दिया है। बिसाइड ए प्यूमाइस आइसल इन बेस बे जो कि बे की खाड़ी में, बे की जो बेस की जो खाड़ी होती है और प्यूमाइस आइसलैंड के पास है, जो ये मेडिटेरेनियन है, जो ये भूमध्य सागर है, ये बेस की खाड़ी के पास है और बेस की खाड़ी में और प्यूमाइस आइसलैंड के पास है, तो तुमने इसे जगा दिया है। एंड सा इन स्लीप और जो सपने में देखता है, ओल्ड पैलेसेस एंड टावर्स पुराने जो किले हैं और टावर हैं, क्वेवरिंग कांपते हुए विद इन द वेव्स इंटेंस डे दिन में चलने वाली हवाओं में, यानी कि ये अपने सपनों में भी दिन में चलने वाली हवाओं में पुराने किले और टावर्स को कांपते हुए देखता है, तुमने इसे जगा दिया है। ऑल ओवर ग्रोन विद एज्योर मोस एंड फ्लावर्स इसके जो ऊपर है समुद्र, जो ये भूमध्य सागर है, इसमें क्या है, एक नीली सी काई जम गई है, एज्योर मोस नीली काई जम गई है, एंड फ्लावर्स और कुछ फूल उगाए हैं, सो स्वीट्स जो इतने मीठे हैं, जिनकी खुशबू इतनी मीठी है, द सेंस फेंट्स पिक्चरी दें कि वो किसी को भी मदहोश कर सकती है। फेंट्स मदहोश करना, उसकी जो सेंस है, उसकी जो खुशबू है, वो किसी को भी मदहोश कर सकती है। दऊ तुम फॉर हुज पाथ जिसके रास्ते के लिए, द एटलांटिक्स लेवल पावर्स जो अटलांटिक का महासागर है उसने भी, जो बहुत शक्तिशाली है, क्लीव देमसेल्व्स अपने आप को चीर दिया है, इनटू कैसमस यानी कि तुम्हारे लिए, तुम्हारे रास्ते के लिए उसने भी अपने धाराओं को चीर कर रख दिया है ताकि तुम्हें रास्ता मिल सके जाने का। वाइल फार बिलो द सी ब्लूम्स एंड द ओजी वुड्स विच वी आर जिसके नीचे, फार यानी कि बहुत नीचे, बिलो नीचे, जिसके बहुत नीचे, द सी ब्लूम्स कुछ समुद्री फूल खिले हुए हैं, एंड द ओजी वुड्स और कुछ लकड़ियां हैं, विच वी आर जिनमें से कुछ पहने हुए हैं, द सेपल्स फोलेज ऑफ द ओशन नो दाई वॉइस यानी कि इसमें से कुछ फूल पत्तियां ऐसे भी हैं जो सेपलेस हैं, जिनमें पत्तियां नहीं हैं, जो कि डेड हो चुके हैं अब समुद्र में नीचे। नो दाई वॉइस उन्हें तुम्हारी आवाज़ पता है, वे तुम्हारी आवाज़ को जानते हैं। एंड सडनली और अचानक, ग्रो ग्रे विथ फियर वे जब तुम्हारी आवाज़ सुनते हैं तो वे डर से काले पड़ जाते हैं। एंड ट्रेम्बल एंड डिस्पोइल देमसेल्व्स एंड ट्रेम्बल और कांपने लगते हैं, एंड डिस्पोइल देमसेल्व्स और अपने आप को खत्म कर लेते हैं, यानी कि वे मर जाते हैं। ओ हियर मेरी बात सुनो। नाउ फोर्थ स्टैंजा, इसमें जो पोइट्स है वो अपने आप को कंपेयर कर रहे हैं, वाइन से अपना रिलेशन बता रहे हैं। तो पोइट्स कहते हैं, इफ़ आई वर ए डेड लीफ काश मैं एक पत्ती होता, एक मरी हुई पत्ती होता, दो माइटेस्ट बियर तो तुम्हारे साथ में जो उड़ पाता। इफ़ आई वर ए स्विफ्ट क्लाउड और काश मैं एक बादल होता, टू फ्लाई विद दी ताकि मैं तुम्हारे साथ उड़ पाता। ए वेव काश मैं एक लहर होता, टू पेंट बिनेथ दाइट पावर जो कि तुम्हारी शक्ति के नीचे रहता, यानी कि तुम मेरे ऊपर से गुजरती। एंड शेयर द इम्पल्स ऑफ दाई स्ट्रेंथ और जब तुम मेरे ऊपर से गुजरती, जो तुम्हारी स्ट्रेंथ होती, मैं उसको अपने आप से शेयर कर पाता, मैं उसमें भी अपना हिस्सा ले पाता। ओनली लेस फ्री देन दो मैं तुमसे कुछ कम ही आज़ाद हो पाता, यानी कि अगर मैं ये सब होता तो मैं एक आज़ाद होता, मैं लेकिन तुमसे कुछ कम ही होता। ओ अनकंट्रोलेबल विंड से बोलता है कि तुम्हें कोई कंट्रोल नहीं कर सकता, तुम्हें कोई बांध नहीं सकता। इफ़ एवन आई वर एज इन माई बॉयहुड इफ़ एवन यदि मैं होता अपनी बॉयहुड में, यानी कि यदि मैं बच्चा होता, एंड कुड बी और बन सकता, द कॉम्रेड ऑफ दाई वांडरिंग्स तुम्हारा साथी, ऑफ दाई वांडरिंग्स ओवर हेवन जब तुम स्वर्ग में ऊपर उड़ती हो, यानी कि जब तुम ऊपर आकाश में उड़ती हो, काश में एक छोटा बच्चा होता और तुम्हारा साथी बन पाता। एज देन तब, वैन टू आउटस्ट्रिप दाई स्काई स्पीड तो मैं तुमसे भी आगे निकल जाता, यानी कि तुम्हारी स्पीड से, जो स्काई स्पीड है जो तुम आकाश में उड़ती हो, मैं उससे भी आगे निकल जाता। स्केर्स सीम्ड आई ए विजन आई वुड नेवर हैव स्ट्राइवन यह बहुत ही एक अच्छा सपना है, आई वुड नेवर हैव स्ट्राइवन जो कि मेरा कभी भी पूरा नहीं होगा। एज थस विद दी इन प्रेयर इज़ माई शोर नीड और मैं तुमसे केवल, एज थस विद दी इन प्रेयर इन माई शोर नीड अब जो मुझे आवश्यकता है, जो मेरे दुख है, मैं उसमें केवल तुमसे प्रार्थना कर सकता हूँ। ओ लिफ्ट मी एज ए वेव कि मुझे उठा लो, एज ए वेव जैसे कि एक लहर हो को उठाती हो, ए लीफ एक पत्ती को उठाती हो, एक क्लाउड और एक बादल को उठाती हो, मुझे भी अपने साथ उड़ा लो।
आई फॉल अपॉन द थ्रोन्स ऑफ लाइफ, मैं जीवन के कांटों पर गिर गया हूँ, यानी कि मैं बहुत ज़्यादा दुखी हूँ। आई ब्लीड, और मुझसे खून बह रहा है, यानी कि मैं बहुत ज़्यादा परेशान हूँ, मुझे भी अपने साथ उड़ाकर ले चलो। ए हैवी वेट ऑफ आवर्स है चेंड एंड बॉब्ड। ए हैवी वेट ऑफ आवर्स, यानी कि जो समय का बोझ है चेंड, उसने मुझे बांध दिया है, एंड बोर्ड, और अपना गुलाम बना दिया है, मुझे झुका दिया है। वन टू लाइक दी, यह समय भी तुम्हारे जैसा ही है। टेमलेस, जिसे हम बांध नहीं सकते, एंड स्विफ्ट, तेज, एंड प्राउड, और घमंडी, ये समय भी तुम्हारे जैसा है और इसने मुझे बांध दिया है और अपने आगे झुका लिया है।